हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। होप आप सब लोग अच्छे होंगे और अच्छे से स्टडी कर रहे होंगे। बहुत से स्टूडेंट्स की क्वेरी आ रही थी, भैया टाइपिंग के रिगार्डिंग भी एक वीडियो बनाओ, उसमें बताओ कि आपने टाइपिंग कैसे की थी और हम टाइपिंग कैसे करें, कौन सा सॉफ्टवेयर है, कौन सा कीबोर्ड यूज़ करना चाहिए। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको टाइपिंग कैसे करनी है, किस सॉफ्टवेयर से करनी है, कौन सा कीबोर्ड का यूज़ करना है। ये सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, तो ताकि और भी स्टूडेंट्स का फ़ायदा हो सके। तो सीधे बात करते हैं कि आपको टाइपिंग कैसे करनी है। देखो, CHSL की भी टाइपिंग है, अब 6 जनवरी की टाइपिंग है उसकी, और CGL में भी टाइपिंग होगी 2022 का जो मेंस है। 2022 के मेंस की बात करूं मैं CGL के, तो 1 घंटे का तो सेक्शन है, पहला सेक्शन, जिसमें मैथ और रीजनिंग होगी 1 घंटे में। 1 घंटे का फिर GS और इंग्लिश का है 2 घंटे। फिर 15 मिनट का कंप्यूटर का सेक्शन है। फिर 15 मिनट की टाइपिंग है। तो 2.5 घंटे आपको पूरा मेंस में बैठना है। ठीक, तो 15 मिनट की टाइपिंग है, उसी दिन होगी वो टाइपिंग। तो आपको टाइपिंग कैसे करनी है, जो पहले कर चुके हैं उन्हें तो पता है कि कैसे करनी है, टाइपिंग मास्टर पे करनी है। जो नए हैं, जिनका पहली बार मेंस दे रहे हैं, जो पहली बार टाइपिंग में अपियर होंगे, उनके लिए मैं आपको बताऊंगा कि आपको टाइपिंग कहाँ करनी है। देखिए, एक सॉफ्टवेयर होता है टाइपिंग मास्टर का। तो यार, मैंने तो 4 बार क्वालिफाई कर चुका हूँ। मैं टाइपिंग 2016 CHSL में करी थी, CGL 2016, CGL 2018 और CGL 2019, 3 बार CGL में मैंने टाइपिंग क्वालिफाई करी थी। पहले तो 5% एरर होता था, लेकिन इस बार जो 20% एरर है। तो यदि मुझसे कोई पूछेगा कि SSC में सबसे आसान काम क्या है, तो मैं उसको बोलूँगा टाइपिंग। टाइपिंग सबसे इजी काम है। अगर आप 20 दिन आराम से इस पे काम, सॉफ्टवेयर पे काम कर लोगे ना, तो आपको भी टाइपिंग आराम से आ जाएगी। देखो, टाइपिंग में होता क्या है, इसमें आपको, जब मैंने 2016 में पहली बार करी थी, तो टाइपिंग मास्टर था। इसको आपको क्रोम पे जाके डाउनलोड करना है, कुछ ऐसा सेक्शन खुलेगा, तो उसको आपको रन कर देना है। जब आप रन करोगे तो इसमें यस करना है कंडीशन, फिर आपका ये टाइपिंग मास्टर खुल जाएगा। फिर नेक्स्ट करना है, फिर ये लिखना, आएंगे 2 कंडीशन आएंगे, आई एक्सेप्ट द एग्रीमेंट, आई डोंट एक्सेप्ट द एग्रीमेंट। तो आपको आई एक्सेप्ट द एग्रीमेंट करना है, फिर नेक्स्ट करना है, फिर नेक्स्ट करना है, फिर नेक्स्ट करना है, और फिर इंस्टॉल करना है ये। तो आपको सबसे पहले क्रोम पे जाके टाइपिंग मास्टर डाउनलोड करना है, फिर इंस्टॉल करना है। ये आप जैसे ही खोलोगे तो एक ये ऐसा खुल जाएगा सेक्शन, और अपना नाम डाल के देखो, ये मेरा दो लोकेश शर्मा नाम डला हुआ है, बहुत पहले का, 2016 का ही डला हुआ है ये, जब मैंने CGL में करी थी। और मैंने आज तक मेरा कभी एरर 1% से ऊपर नहीं गया। 2019 वाले CGL में 0.30 था, और 2018 वाला जो CGL है उसमें 0.00 था परसेंट एरर। तो आपको जब ये टाइपिंग मास्टर इंस्टॉल कर लोगे, आपको 6 सेक्शन दिखेंगे, 6 कोर्स करने हैं। पहले बेसिक कोर्स करने हैं। अगर मैं कीबोर्ड की बात करूं, यार भाई, मेरे पास ये कीबोर्ड था, मैं लाया था प्रोडोट का। वैसे वहाँ लेनोवो के यूज़ होते हैं, लेकिन यार वो बहुत महंगे होते हैं। मेरा ये मानना है, वहाँ आप किसी भी कीबोर्ड पे करके जाओ, वहाँ बहुत आराम से टाइपिंग हो जाती है। मैंने तो इसी से करी थी, प्रोडोट से, और मेरी टाइपिंग बड़े आराम से हो गई थी। तो एक स्टूडेंट था मेरा, वो ले गया इसको, जब मेरी टाइपिंग हो गई CGL 19 की, कि भैया अपना कीबोर्ड दे दो। वो इतना डरा हुआ था कि भैया मेरे पास घर पे आओ और मेरी टाइपिंग है CGL, उसकी CHSL 2020 की टाइपिंग थी, कि भैया कीबोर्ड दे दो, घर पे आओ, मेरे को एक बार बता दो कि आपको टाइपिंग कैसे करी थी। तो मैं उसके घर गया, तो उसके 5-6 कीबोर्ड इकट्ठे कर रखे थे उसने। 5-6 कीबोर्ड इकट्ठे कर रखे थे, इतनी कोई ज़रूरत नहीं है। आप एक कीबोर्ड ही ले लो, कोई सा भी। ये बोलते हैं कि वहाँ हार्ड की आती हैं, वहाँ ये सॉफ्ट की वाले कीबोर्ड होते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, सब हो जाता है, ठीक है ना। तो फिर मैंने उसको, बहुत डरा हुआ था कि भैया कैसे होगी, मैंने कि भाई हो जाएगी, मैं लिख के देता हूँ। जब तेरी 40 की यहाँ स्पीड आ रही है, तो वहाँ भी आ जाएगी 35 की। CHSL में 35 की मांगते हैं। तो आपको 6 पहले बेसिक कोर्स करने हैं। ये देखो, ये दोनों उंगलियों का यूज़ करना है। स्टार्टिंग में दिक्कत आती है कि यार एक उंगली का यूज़ करना, एक मतलब एक हैंड का यूज़ करना है या दूसरे हैंड का, दोनों हैंड का आपको यूज़ करना है आराम से। जब ये आप 6 बेसिक कोर्स कर लोगे, तो इसमें लास्ट में टेक्स्ट ड्रिल आता है, सब में टेक्स्ट ड्रिल सब चलता है।
फिर उसके बाद जब आप 6 पूरी की समझ जाओगे, जब आता है टाइपिंग टेस्ट। टाइपिंग टेस्ट में ये सारे टेस्ट है, आप कोई भी 2 मिनट 5 मिनट यहाँ टाइमिंग होता है ड्यूरेशन, यहाँ स्टार्ट टेस्ट। जैसे मैंने 2019 में करी थी लास्ट CGL की टाइपिंग, अगर मैं आज करूँ, देखो वो बता गया था जब ले गया था ना, तो ये 2-3 की इसने खराब कर दी थी। एक तो ए नहीं प्रेस हो रहा इसमें, एक शायद पी नहीं हो रहा, तो इसे रखते हैं साइड में। मैं आपको करके दिखाता हूँ मेरी स्पीड कितनी आती है। देखो ये 2 मिनट का टेस्ट लगा रखा है मैंने, और यहाँ मैं स्टार्ट टेस्ट कर देता हूँ। अब आपको यहाँ टाइम दिख रहा होगा, टाइम चलेगा, यहाँ पे आपको टाइप करना है। देखते हैं मेरी स्पीड कितनी आती है 2 मिनट के में। काफ़ी साल बाद ट्राई कर रहा हूँ मैं भी, ये आपको ऐसे। ये कंप्लीट हो गया 2 मिनट का। अब मैं बात करूं, मेरी स्पीड आई है 42, एक्यूरेसी 98% और नेट स्पीड भी 42 वर्ड पर मिनट। आपको 27 की मांगी है, और अब तो यार बहुत इजी हो गया है, पहले 5% एरर थे, अब 20% एरर है। तो आपको टाइपिंग की ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी। कहने का मतलब ये है, अगर आप वर्टेन है पहले कर चुके हैं, तो आप 10 दिन पहले करना, आप आराम से वहाँ टाइपिंग कर दोगे। अगर आप फ्रेशर हैं, पहली बार जा रहे हैं टाइपिंग करने, तो आध घंटा 1 घंटा आप कर सकते हैं, और आप एक बार सीख जाओगे तो 20% एरर में आपकी टाइपिंग बिल्कुल निकल जाएगी। आपको 390 नंबर पे ज़्यादा ध्यान देना है। 390 नंबर का जो आपकी जो जिसमें कट ऑफ लगनी है, मेरिट जिससे लगनी है, और कंप्यूटर के 12 क्वेश्चन सही कर देना 20 में से, तो आपका मेंस में बड़ा अच्छे से सिलेक्शन हो जाएगा। ठीक है ना। बच्चे कह रहे थे, स्टूडेंट कह रहे थे कि टाइपिंग के रिगार्डिंग वीडियो बनाओ। मैंने 2019 की टाइपिंग के बाद आज करी है, तब भी मेरी 42 आ गई। ठीक है ना। अगर 2 मिनट की है तो 5 मिनट की होगी यार, स्पीड घट जाएगी, वो नेचुरल सी बात है। तो अब यहाँ 42 आई है, वहाँ 38 हो जाएगी। अगर 10 मिनट की होगी तो और घट जाएगी, 35 हो जाएगी। लेकिन 1-2 बार प्रैक्टिस करोगे ना, वहाँ 15 मिनट की करनी होती है। पहले आपको 15 मिनट का एक टेस्ट होगा, वहीं प्रैक्टिस। तो मैं क्या करता था, पहले तो एक पैसेज लिख लेता था, फिर ए से लेके जेड तक सारी कीज दबाता था, एक एक करके देखता था सारी कीज अच्छे से प्रेस हो रही हैं या नहीं हो रही हैं। तो आपको एक पहले तो आपको प्रैक्टिस करने को मिलेगा 10 मिनट का या 15 मिनट का, फिर आपको अपना टेस्ट करना पड़ेगा। ठीक है। तो टाइपिंग की इतनी बिल्कुल टेंशन ना लो, टाइपिंग मास्टर करो, सारा कोर्स करो, उसके फिर आप आराम से टेस्ट लगा सकते हो। ठीक है। तो टाइपिंग के लिए तो इतना ही मैं बोलूँगा। आप कीबोर्ड यार कोई भी यूज़ कर लो, कीबोर्ड का इतना इश्यू नहीं रहता, मैंने तो यही यूज़ किया था।
नहीं ये भी नहीं रहता था तो मैं लैपटॉप से ही कर लेता था। लैपटॉप से ही टाइपिंग हो जाती है बड़े आराम से, लैपटॉप से तो और इजी होती है। ठीक है ना। नहीं तो यार आप वो लोगे ना, और ये प्रो डॉट का तो सस्ता आता है, लेनोवो का मेरे हिसाब से 2500, 2200 2500 का, बड़ा सबसे महंगा उसी का ही है। तो आज के लिए इतना ही, और टाइपिंग हो जाती है। टाइपिंग के लिए आपको बस इतना ही करना है, टाइपिंग मास्टर डाउनलोड करके आपको प्रैक्टिस करनी स्टार्ट करनी है। चलो चलो ठीक है, टाटा बाय बाय।